गाइस, मैं नाम आरफ सागर और आज मैं गन की बल वीडियो बना रहा हूँ। मेरे साथ है आरुष, अग्रन और यूवी। तो चलिए हम आपको गन दिखा देते हैं। ये है वो गन। गन का नाम है कॉम्बैट 3 गन। लेट्स स्टार्ट। तो ये हमारे गन के सारे पार्ट्स। तो चलिए अब हम इसे जोड़ना शुरू करते हैं। ये है इसका आगे का पार्ट और इसमें ये भी दिया गया है। इसको आगे कर देते हैं। और ये इसका स्टैंड, ये है इसका धागा और ये है इसके सेल 3 सेल और ये इसकी बुलेट्स। ये हम इसमें जोड़ सकते हैं अगर हमें इसको टांगना हो तो। स्नैपिंग भी कर सकते हैं, इससे स्टैंड लगा लिया और इस आगे वाले चाकू से हम दुश्मन को मार भी सकते हैं। कुछ लोग जानते हैं कि ये चाकू नकली होता है, लेकिन कभी कभी घुस सकते हैं, इसलिए आपको डरना चाहिए इससे। चलिए अब हमारा ये टांगने वाला पूरा हो गया है। अब हम इसके बुलेट्स लगाएंगे। इसके सेल्स हैं। ये इसके सेल, इसमें 3 सेल डलते हैं। जहाँ इसका हैंडल है, इसके पीछे वाले तो चलिए अब हमारे पार्ट्स कंप्लीट हो गए हैं। तो अब हमें बस सेल लगाने हैं। तो चलिए अब हम सेल भी डाल देते हैं। प्लीज ऊपर मेरा एक सेल जाएगा यहाँ, एक सेल जाएगा यहाँ एक ऊपर रहेगा और एक सेल जाएगा ऊपर। ऐसा देख सकते हैं, ऐसे बहुत सारे टॉयज में होता है। और एक सेल जाएगा यहाँ और ये वापस लग जाए। और अब हमारी गन सारे पार्ट के साथ हो चुकी है रेडी, कंप्लीट। तो चलिए अब इसको हैंड करके चला के दिखाऊं। तो चलिए अब हम आपको इसे चला कर बता देते हैं। और स्नैपिंग भी कर सकते हैं। और अगर आप इसको बिना स्टैंड के भी कर सकते हैं। आप इसे टांग भी सकते हैं और आप इसे टांग भी सकते हैं। और फिर और ये गन का पहला मॉडल है। अब हम आपको दूसरा मॉडल दिखाते हैं। और पहले आप तुम इसे और ये गन का दूसरा मॉडल है। ये बहुत ही शानदार मॉडल है। और ये देखिए इसका मॉडल है, ये बहुत अच्छा है। उससे